था मानता सच, पर कुछ नहीं ऐसा जो तू नहीं कर सकती। अब कहता है आईना, कहते हैं बड़ी बातचीत इंडस्ट्री के लोगों से, पूरी पिक्चर बची है अभी प्रोमो दे। मेरे किस्से सुनोगे तो रो दोगे, लश्करी खुशी बच्चों दीदी दोनों से। भली बात थी हमें रोका था वो दोनों परिवार, कुछ मुझे तुम क्या ही रोकोगे। बिस्तर बना देंगे नोटों के, अगर मेहनत को पैसों से तोलोगे। संगीत को सब किया समर्पित, लिखे दिल से गाने मेरे अमर गीत। बिगी पाक को सुन गया सफर भी, मेरी बातें हैं रोनो वो कलर ग्रीन। मेरी माँ से पूछना मेरे बारे में, बाप से लड़ी वो